आज हम बनाएंगे खांसी का वीडियो। देखना अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब और करना चैनल को। शूट कैसे करते हैं वो आज दिखाते हैं, खांसी वाला। तो लगे रहिए मेरे वीडियो में। पहले इस तरह अस्थिर से बैठ जाइएगा, मोबाइल हिलाना चाहिए, मोबाइल अस्थिर से वहाँ पर रख दीजिएगा, स्टैंड पे लगा के। उसका ऐसे करना। दूसरा यहाँ आ जाएगा, ऐसे बैठ जाइएगा आराम से। तीसरा यहाँ ले लीजिएगा, तीसरा से। चौथा यहाँ, चौथा यहाँ। बिल्कुल अस्थिर से बैठ जाइएगा। पांचवा यहाँ आ सकते हैं। छठा यहाँ। मेरा वीडियो पहला शूट हो गया। अब इसको एडिटिंग कैसे करेंगे वो भी दिखाएंगे।